إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أئذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ہر طرح کی تعریف اللہ رب العالمین کے لیے لائق اور زیبا ہے اور درود و سلام نازل ہوں اللہ کے تمام نبیوں پر خصوصاً آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر۔ محترم حاضرین، اس سے پہلے جمعہ کے خطبوں میں حلال روزی کے کیوں ضروری ہے اس پر گفتگو ہوئی تھی، اور اس سے پہلے حرام کمائی کے نقصانات کیا ہیں اس پر گفتگو ہوئی تھی۔ چونکہ روزی کا مسئلہ ہے اس لیے میں نے مناسب سمجھا کہ اس جمعہ کا خطبہ روزی میں برکت کیسے ہوگی اس سلسلے میں دیا جائے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہم تمام لوگوں کو صحیح بات کہنے کی، سننے کی، سمجھنے کی اور عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے۔ روزی کے مسئلے میں انسان اکثر پریشان رہتے ہیں، اکثر لوگوں کو یہ شکایت رہتی ہے کہ محنت کرتے ہیں، پسینہ بہاتے ہیں، لیکن اس میں برکت نہیں ہوتی ہے، جتنا چاہیے اتنا نہیں ہوتا ہے، اور اکثر آدمی قرض میں ڈوبا رہتا ہے۔ تو کیا کریں ہم کہ روزی میں برکت ہو، اس سلسلے میں گفتگو ہوگی انشاءاللہ۔ سب سے پہلے تو ہم یہ سمجھ لیں کہ روزیوں کا مالک اللہ ہے، اللہ جتنا چاہے گا دے گا، جب چاہے گا دے گا۔ اگر کسی کو زیادہ دیا ہے تو اللہ ہی نے دیا ہے، اور اگر کسی کو کم دیا ہے تو بھی اللہ نے دیا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آج کم دیا ہے کل زیادہ دے سکتا ہے، آج زیادہ دیا ہے کل کم کر سکتا ہے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی مرضی ہے۔ ہمیں ہر حال میں اللہ کی نعمتوں کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ قرآن مجید میں ایک مقام پر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اگر ہم لوگوں کو وافر مقدار میں روزی دے دیں تو لوگ زمین میں فساد پیدا کریں گے اور اودھم مچائیں گے۔ اور آپ دیکھیے، پوری تاریخ گواہ ہے کہ جب انسان کے پاس مال زیادہ ہو جاتا ہے تو وہ سرکشی کرتا ہے۔ آج لوگوں نے جو ظلم کیا، کس بنیاد پر؟ مال کی بنیاد پر، عہدے کی بنیاد پر۔ جس کے پاس بہت زیادہ مال ہو جاتا ہے لوگوں کو حقیر سمجھنے لگتا ہے، اللہ کی نافرمانیاں کرنے لگتا ہے۔ فرعون کو دیکھ لیجئے، نمرود کو دیکھ لیجئے، شداد کو دیکھ لیجئے، حامان کو دیکھ لیجئے، قارون کو دیکھ لیجئے، پوری دنیا گواہ ہے کہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے مال بہت زیادہ دیا تو اکثر لوگوں نے کیا کی؟ سرکشی کی، اودھم مچایا، اللہ کی زمین میں فساد برپا کیا۔ تو ہمیں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے جو بھی دیا ہے
अल्लाह तबारक व ताला ने उसमें क़िनाअत करने का हुक्म दिया। हमारे पास जो भी है अल्लाह का शुक्र अदा करें। तो एक बात और बताते चलूं कि जब बरकत की बात होती है तो हमारे लोगों के ज़हन में कसरत आती है। बरकत और कसरत में फ़र्क है। आपको बहुत सारे लोग मिलेंगे जिनके पास रोज़ी कम है, माल कम है, लेकिन सुकून है। वो सुकून के साथ अपने बीवी बच्चों के साथ खाते हैं, अपने बीवी बच्चों के साथ सोते हैं, मेहमानों को वक्त देते हैं। लेकिन कितने लोग ऐसे हैं जिनके पास माल की कसरत है लेकिन अपने बीवी बच्चों के साथ खाना नहीं खा सकते हैं। उनके घर कोई मेहमान आए तो उसको वक्त नहीं दे सकते हैं, हमेशा टेंशन में रहते हैं, सुकून की नींद नहीं आती है। तो बरकत में और कसरत में फ़र्क है। हमारे जहन में ये बात जो बैठी है कि ज़्यादा होना ये बरकत की अलामत है, ये गलत है। अल्लाह जो भी दे सुकून के साथ दे, इसे बरकत कहते हैं। और आज भी आप देखें, दूसरों को, बड़ों को देख करके आप सोचते होंगे कि ये बड़ा खुशहाल है, कभी उसके पास बैठ करके उसकी ज़िंदगी के राज मालूम करें उसे कितना टेंशन है, आप सोच भी नहीं सकते हैं। तो इस तरीके से बरकत और कसरत में फ़र्क है। हमें कसरत की नहीं तमन्ना करनी चाहिए। किसकी तमन्ना करनी चाहिए? बरकत की तमन्ना करनी चाहिए। अल्लाह ताला जो भी दे उसमें हमें गुजार बसर करना चाहिए। तो वो कौन से आमाल हैं जिसकी बुनियाद पर हमारे माल में बरकत होगी और अल्लाह ताला हमें सुकून की ज़िंदगी देगा? सबसे पहली चीज़ ईमान और अमल। हमारा ईमान सही होना चाहिए। आज ईमान का मामला अगर किसी से पूछा जाए ईमान के ताल्लुक से, तो अक्सर लोगों को ईमान का मफहूम नहीं मालूम। ईमान किसे कहते हैं? अल्लाह पर, अल्लाह के फरिश्तों पर, अल्लाह के नबियों पर, अल्लाह की किताबों पर, आखरत पर। हमारा ईमान कैसे होना चाहिए? तो ईमान हमारा मजबूत होना चाहिए। और दूसरी बात, हमारा अमल अच्छा होना चाहिए। अगर किसी का ईमान है तो अमल सही नहीं है, अमल सही है तो ईमान सही नहीं है। ईमान और अमल ये दोनों सही रहेंगे तो अल्लाह ताला बरकत देगा, ज़िंदगी में सुकून मिलेगा। अल्लाह ताला ने फरमाया, मन अमिल सालिहन मिन ज़करिन औ उन्था वह हुवा मुमिनुन फलनुहयिन्नहु हयातन तय्यिबा। कोई भी शख्स अगर अल्लाह तबारक व ताला के लिए अमल सालेह करेगा, चाहे वो मर्द हो या औरत, शर्त यह है कि वो मोमिन हो। फलनुहयिन्नहु हयातन तय्यिबा, तो हम उसको पाकीज़ा ज़िंदगी अता करेंगे। ईमान सही रहेगा, अमल सही रहेगा, ज़िंदगी में सुकून रहेगा। अगर ईमान में गड़बड़ी रहेगी, अमल सही नहीं रहेगा, ज़िंदगी में सुकून नहीं मिलेगा। अल्लाह ताला ने फरमाया दूसरे मकाम पर, वमन आरज़ा अन ज़िक्री फ़इन्ना लहू मईशतन ज़नका वनहशुरुहु यौमल क़ियामति आमा। जो शख्स हमारे ज़िक्र से एराज़ करेगा, यानी हमें याद नहीं करेगा, हम उसकी रोज़ी को टाइट कर देंगे, उसकी मईशत को तंग कर देंगे। वनहशुरुहु यौमल क़ियामति आमा, और हम क़यामत के दिन उसको अंधा करके उठाएंगे। قال ربي لما حشرتني عاما وقد كنت بصيرا। वो इंसान कहेगा कि ऐ अल्लाह, तूने मुझे अंधा क्यों कर दिया, हालांकि मैं तो देखने वाला था, मुझे दिखाई देता था। अल्लाह ताला कहेगा, कज़ालिका अततका आयातुना, इसी तरह तेरे पास हमारी आयतें आईं। फनसीतहा, तूने भुला दिया। फकज़ालिका अलयौम तुनसा, आज तुझे भी भुला दिया गया। अल्लाह तबारक व ताला के ज़िक्र से गफलत की वजह से रोज़ी टाइट हो जाती है। आज हम लोगों के पास शिकायतें तो करते हैं कि बरकत नहीं है, आज हम लोगों के पास शिकायतें तो करते हैं कि कमाई नहीं है, लेकिन अल्लाह के दरबार में आकर के, अल्लाह के सामने हाथ फैलाना, अल्लाह से मांगना, हमें इसकी तौफीक नहीं होती है। रोज़ियाँ देने वाला अल्लाह है, लोगों के सामने रोने से मसला हल नहीं होगा। अल्लाह के सामने रोने से मसला हल होगा, अल्लाह है जो रोजियों को भेजता है। इसलिए लोगों के सामने अपनी मुसीबतें परेशानियां न बयान करें, अल्लाह के सामने अपनी मुसीबतें और परेशानियां बयान करें, अल्लाह ही बरकत देने वाला है। इसी तरीके से अगर रोजी में बरकत चाहिए तो इंसान को तकवा अपनाना पड़ेगा। ये जो बेहयाई,
یہ جو بے شرمی، یہ جو بدزبانی، یہ جو بدکلامی، یہ جو لڑائی جھگڑے، یہ جو مسجدوں سے دوری، یہ اللہ کے خلاف بغاوت، اللہ اور اس کے رسول کے خلاف بغاوت، یہ دین بیزاری جو ہو رہی ہے، اس کی وجہ سے روزیاں کم ہو گئی ہیں، اس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے روزیوں کو تنگ کر دیا ہے۔ ورنہ اگر ہمارے دل میں تقویٰ ہو، ہمارے دل میں اللہ کا ڈر ہو، ہم اللہ سے قریب رہیں، ہم اللہ سے ڈرتے رہیں، تو اللہ ہماری روزیوں میں برکت دے گا۔ یہ اللہ کا وعدہ ہے، وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقُهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ۔ جو اللہ کا تقویٰ اختیار کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو مصیبتوں سے نکلنے کے راستے بتاتا ہے۔ وَيَرْزُقُهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ، اور اس کو ایسی جگہ سے روزی دیتا ہے جہاں اس نے گمان بھی نہیں کیا تھا۔ اگر میں تاریخ کے اوراق پلٹوں کہ تقوی کی بنیاد پر اللہ تعالیٰ نے کیسے ہمارے اسلاف کو روزیاں دی ہیں، تو یہ جمعہ کا مختصر اس بات کا متحمل نہیں ہے کہ تاریخ کے اوراق پلٹے جائیں۔ اگر ہم اللہ سے تقوی اختیار کریں گے، اللہ سے ڈریں گے، اللہ روزی دے گا، اللہ کا وعدہ ہے، لیکن ہمارے اندر وہ تقوی نہیں ہے، ہمارے اندر وہ پرہیزگاری نہیں ہے، جس کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ روزیوں کو تنگ کر دیا۔ اسی طریقے سے روزی میں برکت کا ایک سبب ہے قرآن مجید کی تلاوت کرنا۔ اگر میں پوچھوں آپ لوگوں میں سے کہ کتنے لوگ ہیں جو روزانہ قرآن مجید کی تلاوت کرتے ہیں، میں پوچھوں گا نہیں، آپ خود سوچیں، آپ خود سوچیں کتنے لوگ ہیں جو قرآن مجید کی تلاوت کرتے ہیں۔ جب دکان اوپن کرتے ہیں، کھولتے ہیں، تو قرآن خوانی کے لیے بچوں کو بلا لیتے ہیں، اپنی دکان میں برکت کے لیے کسی حافظ کو رکھ کر کے قرآن پڑھواتے ہیں۔ ہمیں یہ توفیق ہوتی ہے جو غلط ہے، لیکن ہمیں یہ توفیق نہیں ہوتی ہے کہ ہم روزانہ صبح کو قرآن مجید کی تلاوت کریں، اپنی دکان میں بیٹھے ہوئے موبائل پر گندی تصویریں دیکھنے کی تو توفیق تو ہو جاتی ہے، لیکن قرآن پڑھنے کی توفیق نہیں ہوتی ہے، نبی کی حدیثیں پڑھنے کی توفیق نہیں ہوتی ہے، دعائیں کرنے کی توفیق نہیں۔ روزیوں میں برکت کہاں سے آئے گی؟ جب ہم صبح سے شام تک گناہوں میں ڈوبے ہوئے ہیں، دکان میں بیٹھے ہوئے ہیں، قرآن مجید رکھیں، پڑھتے رہیں، اور الحمدللہ آج تو بہت سہولت ہو گئی ہے، قرآن مجید کو آپ اپنے موبائل ایپ میں لوڈ کر لیجئے، اپنے موبائل میں پڑھتے رہیے۔ بیکار کے لوگوں کے ساتھ بیٹھ کر کے غیبت اور چغلی کرنا، بیکار کی باتوں میں لگے رہنا، اس سے بہتر یہ ہے کہ آپ قرآن مجید کی تلاوت کریں۔ ایک زمانہ تھا کہ لوگ فجر کی نماز کے لیے اٹھتے تھے، مسجدوں میں قرآن مجید کی تلاوت گونجتی تھی، مسلمانوں کے گلی کوچوں سے گزرتے تھے تو خواتین قرآن مجید کی تلاوت کرتی تھیں۔ آج ہمارا حال یہ ہے کہ صبح ہماری 10 بجے ہوتی ہے، شوہر بھی سویا ہوا ہے، بیوی بھی سوئی ہوئی ہے، بچے بھی سوئے ہوئے ہیں، اور افسوس تو یہ ہے کہ اسکول جانے والے بچے بسکٹ اور چپس لے کر کے چلے جاتے ہیں۔ ماں کو توفیق نہیں ہوتی ہے کہ اپنے بچے کو اسکول جانے سے پہلے اس کو ناشتہ کرا دے۔ یہ کب ہوگا؟ فجر کی نماز پڑھیں گے، قرآن مجید کی تلاوت کریں گے، برکت ہوگی، لیکن آج ہمیں توفیق نہیں ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ھذا کتاب انزل اللہ، یہ قرآن مجید ایسی کتاب ہے جس کو میں نے نازل کیا ہے، مبارکن، یہ برکت والی کتاب ہے، فاتبعوہ، اس کتاب کی پیروی کرو، واتقو، اللہ سے ڈرتے رہو، لعلکم ترحمون، تاکہ تمہارے اوپر رحم کیا جائے۔ قرآن مجید پڑھنے سے برکت ہوتی ہے، ہم پڑھواتے ہیں لیکن پڑھتے نہیں ہیں، پڑھنے سے برکت ہوتی ہے، پڑھوانے سے نہیں۔ اور اگر ہم نہیں پڑھ سکتے ہیں تو کم سے کم مسجد میں درس ہوتا ہے، اس کو تو سنیں۔ آج ہم اتنے بزی ہو گئے ہیں 5 منٹ کا درس بھی نہیں سننا چاہتے، آج ہم اتنے بزی ہو گئے ہیں 5 منٹ کی حدیث بھی نہیں سننا چاہتے۔ خود تو توفیق ہوتی نہیں ہے، پڑھنے کی سننے کی بھی توفیق نہیں ہے۔ آپ سوچیں سوچیں، پھر کہتے ہیں برکت نہیں ہوتی ہے۔ یہ دین بیزاری، یہ دین سے دوری، یہ قرآن اور حدیث سے نفرت، پھر کہتے ہیں کہ برکت نہیں ہوتی ہے۔ برکتوں کو تو ہم نے روک دیا ہے، برکتوں کے دروازے ہم نے بند کر دیے ہیں، قرآن مجید پڑھنا بھی نہیں جانتے ہیں، سننا بھی نہیں چاہتے ہیں۔ میرے بھائیوں، میری بہنوں، عادت ڈالو قرآن مجید پڑھنے کی، عادت ڈالو نمازوں کا اہتمام کرنے کی، اس سے گھروں میں برکت ہوتی ہے، اس سے روزیوں میں برکت ہوتی ہے۔ جس گھر میں لوگ 10 بجے تک سوئے رہیں، آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ صبح کو روزیاں تقسیم کرتا ہے، صبح کو روزیاں تقسیم کرتا ہے، صبح میں سب سوئے رہتے ہیں، روزی کہاں سے آئے گی؟ آج غیر قوم کو دیکھیے، ہم فجر کی نماز کو اٹھتے ہیں، اس سے پہلے وہ لوگ اٹھ کر کے اپنے کاروبار میں لگ جاتے ہیں،
صبح کا وقت یہ روزی کا وقت ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ صبح کے وقت میں روزیاں تقسیم کرتا ہے. صبح کے وقت میں اٹھائیں, فجر کی نماز پڑھیں, دعائیں کریں, قرآن مجید کی تلاوت کریں, اللہ کے سامنے ہاتھ پھیلائیں, اللہ دے گا. اللہ سب کو دیتا ہے, ہمیں نہیں دے گا, ضرور دے گا, لیکن ہم نے مانگا ہی نہیں, ہم نے مانگنے کا سلیقہ ہی نہیں سمجھا. ہم کو صرف نیند چاہیے, ہم کو پیٹ بھر کے کھانا چاہیے, نیند بھر کے سونا چاہیے, ایسے روزیاں نہیں ملتی ہیں. روزیوں کے لیے انسان کو محنت کرنی پڑتی ہے اور روزی دینے والے سے تعلقات کو اچھا کرنا پڑتا ہے. اسی طریقے سے میرے بھائیوں, ہمیں چاہیے کہ اللہ کا شکر ادا کریں. اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکریہ ادا کریں گے, آج وہ دال روٹی کھلاتا ہے, کل گوشت روٹی کھلائے گا. آج سائیکل پر چلتے ہیں, کل موٹر سائیکل دے گا. آج موٹر سائیکل پر چلتے ہیں, کل کار دے گا. آج کرائے کی مکان میں ہے, کل خود کا مکان ہوگا. اللہ کا شکر تو ادا کریں. اللہ نے فرمایا لئن شکرتم لازیدنکم, اگر تم میرا شکریہ ادا کرو گے ہم تم کو مزید دیں گے. اللہ تعالیٰ نے مزید دینے کا وعدہ کب کیا؟ جب شکریہ ادا کریں گے تب. اگر دال روٹی پر اللہ کا شکر ادا نہیں کریں گے تو گوشت روٹی نہیں ملے گا. اللہ نے جو بھی دیا ہے اللہ کا شکر ادا کریں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, آپ کے پاس ایک فرشتہ آیا اور کہا اللہ تعالیٰ نے مجھے بھیجا ہے, آپ چاہیں تو نبوت اور رسالت کے ساتھ آپ کو بادشاہت بھی مل جائے. تو ہمارے نبی نے کیا کہا؟ میں چاہتا ہوں کہ ایک دن میں پیٹ بھر کر کھانا کھاؤں تاکہ اللہ کا شکریہ ادا کروں, اور میں چاہتا ہوں کہ ایک دن بھوکا رہوں تاکہ اللہ کے سامنے ہاتھ پھیلاؤں. میرے بھائیو, یہ ہے سوچ ہمارے نبی کی. تو اللہ تبارک و تعالیٰ جو کچھ بھی دیا ہے اللہ کا شکر ادا کریں. وہ بھی نہیں دیتا تو کیا کرتے؟ اگر ہم تھوڑے پر شکر ادا کریں گے تو اللہ مزید دے گا. اگر ہم 100 پر اللہ کا شکر ادا کریں گے تو اللہ 1000 دے گا. 1000 پر شکر ادا کریں گے تو اللہ تعالیٰ 1,00,000 دے گا. بغیر شکریہ کی اللہ نہیں دیتا. اللہ ان کفرتم ان عذابی لشدید, اگر تم میری ناشکری کرو گے تو میرا عذاب بہت سخت ہے, ہم جو دیے ہیں وہ بھی چھین لیں گے. تو یہ اللہ تعالیٰ کا وصول ہے. ہمیں چاہیے کہ ہم اللہ کا شکر ادا کریں. اللہ تعالیٰ جو بھی دیتا ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پانی پیو تو کہو الحمدللہ, کھانا کھاؤ تو کہو الحمدللہ. جو کچھ بھی اللہ تعالیٰ نے میسر کیا ہے ہمیں اس کو استعمال کرنے کے بعد اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کئی دن سے بھوکے ہیں, ابو بکر صدیق کئی دن سے بھوکے ہیں, عمر فاروق کئی دن سے بھوکے ہیں. تینوں کی ملاقات ہوئی, کہا چلو میزبان رسول کے پاس چلتے ہیں. ایک صحابی کے پاس گئے, انہوں نے کچی پکی کھجوریں لا کر نبی کے سامنے پیش کر دیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ ابو بکر صدیق اور عمر فاروق نے ان کھجوروں کو کھایا. اللہ کے نبی نے فرمایا لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ, یہ اللہ نے جو نعمتیں دی ہیں اس کے تعلق سے کل قیامت کے دن سوال کیا جائے گا. 3 دن سے بھوکے ہیں, کھجور ملی تو نبی نے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کو یاد دلایا کہ یہ نعمتیں اللہ کا شکر ادا کرو یہ کھا کر کے. میرے بھائیو, آج ہم کتنی غذائیں کھا جاتے ہیں, اس میں نمک زیادہ تھا, یہ پھیکا تھا, یہ جل گیا تھا. ہم صرف خامیاں نکالتے ہیں, ہمیں اللہ کا شکر ادا کرنے کی توفیق نہیں ہوتی ہے. میرے بھائیو, اللہ نے جو کچھ بھی دیا ہے اللہ کا شکر ادا کریں. اللہ کا شکریہ ادا کرنے سے اللہ تبارک و تعالی مزید دیتا ہے. اسی طریقے سے اللہ پر بھروسہ کریں, بھروسہ اللہ پر کریں, محنت کریں لیکن بھروسہ اللہ پر کریں. بہت سارے لوگ کہتے ہیں جو نصیب میں ہے وہ ملے گا, ایسا نہیں ہے. محنت کرنے کے بعد جو ملے وہ نصیب ہے. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ بیٹھے رہیں اور کہیں جو نصیب میں ہے ملے گا, یہ غلط ہے. محنت کریں, جو ملا وہ نصیب ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اگر تم اللہ پر اسی طرح سے بھروسہ کرو گے جیسا بھروسہ کرنے کا حق ہے تو اللہ تعالیٰ تمہیں بھی ایسے روزی دے گا جیسے پرندوں کو دیتا ہے, کہ پرندے صبح کے وقت میں اپنے گھونسلوں سے نکلتے ہیں اور شام کو واپس آتے ہیں تو ان کا پیٹ بھرا ہوتا ہے. جب گھونسلے سے نکلتے ہیں تو ان کا پیٹ خالی رہتا ہے, لیکن شام کو جب واپس آتے ہیں تو ان کا پیٹ بھرا رہتا ہے. تو انہوں نے گھونسلے میں بیٹھ کر کے اللہ کی روزی کا انتظار نہیں کیا بلکہ اپنے پروں کا استعمال کیا, اپنے پروں سے استعمال کیا
और अपने परों से उड़ करके अल्लाह की रोजी हुई रोजी को तलाश करने के लिए निकले, और कहां तक गए? जहां तक उनकी रोजी नहीं मिली। तो अपने घर से निकलो, मेहनत करो, कोशिश करो। मेहनत करने के बाद, कोशिश करने के बाद, तगोदो करने के बाद, जिद्दोजहद करने के बाद जो मिलता है वही नसीब है, वही तकदीर है। तो अल्लाह पर भरोसा करने का यह हरगिज मतलब नहीं कि आप हाथ पर हाथ धरे बैठे रहें और सोचें कि अल्लाह नसीब में लिखा होगा तो मिलेगा। नहीं, मेहनत करें, मेहनत करने के बाद जो मिलेगा वही नसीब है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक सहाबी आए और कहा कि ऐ अल्लाह के रसूल, अगर मैं अपने ऊँट को बांध के अल्लाह पर भरोसा करूं कि छोड़ कर भरोसा करूं? कहा नहीं, पहले ऊँट को बांध दो, पर अल्लाह पर भरोसा करो। तो मेहनत करने के बाद तवक्कुल करना है, मेहनत के बगैर तवक्कुल नहीं है। आज हमारे कितने नौजवान ऐसे हैं जो बेकार में बैठे रहते हैं, कोई नौकरी क्यों, नौकरी के चक्कर में पड़े हो, कारोबार शुरू करो, छोटा मोटा कारोबार शुरू करो, अल्लाह उसमें बरकत देगा। और वो भी हाई क्वालिफिकेशन, ऊंची डिग्रियां हासिल करने के बाद अब वो अपने शायाने शान नौकरी ढूंढ रहा है। अरे भाई, वो बात की बात है, पहले कुछ तो शुरू करो। वो इंग्लिश में क्या बोलते हैं, समथिंग इज बेटर देन नथिंग। कुछ ना करने से कुछ तो करो। लेकिन नहीं, हमारी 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 सोच वही है, जब हमको 1 लाख रुपया मिलेगा, 1.5 लाख रुपया मिलेगा तो नहीं, अरे 20,000 में करो, 25,000, कुछ तो करो। आज हमारी हालत यह है कि हम कुछ नहीं करना चाहते। इसी तरीके से दुआ में बरकत चाहते हो, रोजी में बरकत चाहते हो, दुआओं का एहतमाम करो। दुआओं से अल्लाह ताला तकदीर को बदल देता है, दुआओं से अल्लाह ताला रोजी देता। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कायनात के इमाम हैं, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ करते थे, हमेशा अल्लाह से मांगते थे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मदीना गए तो आपने दुआ की, अल्लाहुम्मा बारिक लना फी मदीनतिना, ऐ अल्लाह हमारे शहर में तू बरकत दे दे। वफ़ी सिमारिना, ऐ अल्लाह हमारे फलों में बरकत दे दे। वफ़ी मुद्दिना वसाइना, ऐ अल्लाह ये हमारे जो नापने तौलने के पैमाने हैं इनमें बरकत दे दे। मेरे भाइयों, दुआ करो, अल्लाह के सामने हाथ फैलाओ। अल्लाह ये चाहता है कि उसके बंदे उससे मांगें। हम अल्लाह के सामने हाथ फैलाते हैं तो अल्लाह खुश होता है। हम मांगना नहीं चाहते, हम हाथ नहीं उठाना चाहते, हम अल्लाह के सामने सजदा नहीं करना चाहते, हम अल्लाह के सामने रोना और गिड़गिड़ाना नहीं चाहते, फिर अल्लाह बरकत कहां से देगा? फिर अल्लाह बरकत कहां से देगा? अल्लाह चाहता है कि आप उसकी जमीन पर आए, उसके घर में आए, अपनी नाक रगड़ें, अपने हाथ फैलाएं, अल्लाह देगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ की, बरकत की। अल्लाह तबारक ने कैसी बरकत दी? रात में उठकर तहज्जुद में दुआएं कीजिए, फर्ज नमाजों के बाद अल्लाह से मांगिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अजान और इकामत के दरमियान जो दुआ की जाए अल्लाह रद्द नहीं करता है, उस वक्त दुआ कीजिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सुबह के वक्त में, शाम के वक्त में दुआ कीजिए। अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुका इल्मन नाफियन व रिज़्क़न तय्यिबन व अमलन मुतक़ब्बला। आप दुआ कीजिए, दुआएँ नहीं याद हैं, दुआओं का अहतमाम नहीं करते हैं, कहते हैं बरकत नहीं होती है। मेरे भाइयों, बरकतें कब होंगी? जब बरकत वाला अमल करेंगे, जब बरकत वाला अमल करेंगे, दुआओं का एहतमाम करें। आज हमारा हाल यह है कि सलाम फेरते ही लोग ऐसा भागते हैं कि अगर किसी की नमाज छूटी हुई हो और वो रकातें पूरी कर रहा है तो ये खड़े रहता है सामने कि कब ये सलाम फेरे और मैं निकल जाऊं। ये है हमारी हालत। वो बेचारा, उसका कंसंट्रेशन खत्म हो जाता है, उसकी तवज्जो अल्लाह के इबादत पर नहीं, अपने सामने खड़े हुए इस शख्स पर रहती है कि कहीं इसकी वजह से मेरी वजह से इसको देर ना हो जाए। यह हालत है हमारी। खुदा को भूल गए लोग फिक्र रोजी में, ख्याल रिज्क है, रज़्ज़ाक का ख्याल नहीं। वो अल्लाह जो रोजियां देने वाला है उसके लिए हम कितना वक्त निकालते हैं, उसको राजी करने के लिए, उसको खुश करने के लिए हमने क्या तरीका अपनाया है? मुश्किल से, पहली बात तो अक्सरियत नमाजी नहीं पढ़ती है। जो पढ़ते हैं उनका हाल यह है कि सलाम फेरते ही इतना जल्दी से भागते हैं, अलामान वाला फीस। यह है हमारी हालत। फिर कहते हैं रोजियों में बरकत नहीं। अरे बैठो,
अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि नमाज पढ़ने के बाद जितनी देर तक मुसल्ली अपनी जगह पर बैठा रहता है, एक फरिश्ता दुआ करता है, अल्लाहुम्मग़फिर लहू अल्लाहुम्मरहमहू, ऐ अल्लाह ताला इसके गुनाहों को माफ़ कर दे, ऐ अल्लाह ताला इसके ऊपर रहम फरमा। हम बैठे रहते हैं, फरिश्ता हमारे लिए दुआ करता है। कितनी बड़ी नसीब की बात है। इस नसीब को आप ठुकरा कर जा रहे हैं, जहां मिल रहा है उसको ठुकरा कर जा रहे हैं। उसके बाद कहते हैं मिलता नहीं है। नमाजों के बाद थोड़ी देर तक बैठें, कम से कम जिक्र अज़कार करें। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फर्ज नमाजों के बाद जिक्र अज़कार करते थे कि नहीं? वो जिक्र अज़कार करें, तौफीक नहीं होती है, कहते हैं बरकत नहीं है। दुआओं का एहतमाम करें। इसी तरीके से अगर हम चाहते हैं कि हमारी रोजी में बरकत हो तो अल्लाह के बंदों की मदद करें, अल्लाह के रास्ते में खर्च करें। कहीं मस्जिद बन रही है, कहीं मदरसा बन रहा है, कोई गरीब है, कोई यतीम है, कोई मोहताज है, हम उसकी मदद करें। अल्लाह तबारक व तआला का वादा है, वल्लाहु फी औनिल अब्द मा कानल अब्द फी औनि अखी। अल्लाह ताला अपने बंदे की मदद करता है, कब? जब बंदा अपने भाई की मदद करता है। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में फरमाया कि जो शख्स भी अल्लाह के रास्ते में खर्च करता है, हम मजीद उसको और दे देते हैं। यानी हमने एक रुपया खर्च किया तो अल्लाह ताला उससे ज़्यादा हमको देता है। और आप देख लें, बहुत सारे लोग सोचते हैं कि अल्लाह देगा तो खर्चा करेंगे। गलत है। खर्चा करेंगे तब अल्लाह देगा, ये कॉन्सेप्ट बदलने की ज़रूरत। अक्सर लोग क्या सोचते हैं कि अगर अल्लाह देगा तो हम ये काम करेंगे। अल्लाह ताला क्या कहता है? तुम दोगे तो हम देंगे। अल्लाह अकबर। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह के रास्ते में खर्च करो, मोहताजी का डर मत पैदा करो, अल्लाह इतना देगा इतना देगा, गिन नहीं पाओगे। तो अल्लाह के रास्ते में दो, और खुसूसन सुबह के वक्त में दो। आप दिन में सदका खैरात करें, सवाब है, लेकिन सुबह के वक्त में जो सदका खैरात किया जाता है उसका सवाब अलग है। हदीस, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि हर रोज सुबह के वक्त में दो फरिश्ते उतरते हैं। कब? सुबह के वक्त में दो फरिश्ते उतरते हैं, और एक फरिश्ता कहता है, ऐ अल्लाह इस बंदे के माल में तू इजाफा कर दे, इसके माल में बढ़ोतरी कर दे, ये तेरे बंदों की मदद करता है। तो ये सुबह के वक्त में होता है। और दूसरा शख्स जो अल्लाह के रास्ते में खर्च नहीं करता है, एक फरिश्ता कहता है, ऐ अल्लाह इसके माल को बर्बाद कर दे, इसलिए ये किसी को नहीं देता है। मेरे भाइयों, सदका खैरात करना सवाब का काम है, सुबह के वक्त में करें, ये ज़्यादा बेहतर है। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर कोई शख्स अल्लाह के रास्ते में खर्च करता है, अल्लाह तबारक व तआला उसको अता करता है। तो हमें चाहिए कि हम अल्लाह के बंदों की मदद करें। बहुत सारे मोहताज, गरीब, यतीम, बेवा, मिस्कीन, अल्लाह वाले आपको मिलेंगे, आप उनकी मदद करें। और एक बात और बता दूं, हर किसी की फ़कीर की मदद कर सकते हैं, लेकिन कोशिश ये करें कि अल्लाह वालों की मदद करें, अल्लाह वालों की मदद करें। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है, ला याकुल तआमका इल्ला तकियुन, ला तुसाहिब इल्ला मुमिनन वला याकुल तआमका इल्ला तकियुन। सोहबत अख्तियार करो तो किसकी? मोमिन की। मोमिनों के साथ उठो बैठो। वला याकुल तआमका इल्ला तकियुन, और तुम्हारा माल मुत्तकी लोग खाएं, तुम्हारा माल मुत्तकी और परहेजगार लोग खाएं। अच्छे लोगों को, नेक लोगों को, अल्लाह वालों को दो, उनको खिलाओ, उनको पिलाओ, ये ज्यादा सवाब का काम है। किसी को भी देंगे अल्लाह सवाब देगा, लेकिन अच्छे और नेक लोगों पर खर्च करेंगे तो अल्लाह ताला सवाब ज्यादा देगा। इसी तरीके से खरीदो फरोख्त में सच बोलना, झूठ नहीं बोलना। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि खरीदो फरोख्त के मामले में अगर कोई सच बोलता है, अल्लाह उसकी तजारत में बरकत देगा, लेकिन अगर झूठ बोलता है तो उसकी तिजारत खत्म हो जाएगी। आप ससुर ने फरमाया कि अगर कोई शख्स झूठ बोल के तिजारत करता है, माल तो बिक जाएगा लेकिन बरकत खत्म हो जाएगी। आज हमारे पास बहुत सारे लोग आते हैं, कहते हैं मुल साहब बिजनेस अच्छा होता है, कारोबार खूब होता है, लेकिन बरकत ही नहीं है। झूठ बोलते हैं आप, धोखा देते हैं आप। झूठ बोलने की वजह से माल की बरकत खत्म हो जाती है। नबी की हदीस है,
धोखा देने की वजह से माल की बरकत खत्म हो जाती है। नबी की हदीस है, कहीं पुराना माल नया कह के तो नहीं बेच रहे हैं? कहीं लोगों को धोखा तो नहीं दे रहे हैं? कहीं तिजारत में झूठ तो नहीं बोल रहे हैं? कहीं आप अपने कस्टमर को धोखा तो नहीं दे रहे हैं? अगर यह होगा तो बरकत नहीं होगी। आप जान लें, अगर बरकत चाहिए सच्चाई के साथ, अमानतदारी के साथ, सदाकत के साथ, सामने वाले को धोखा नहीं होना चाहिए, उसको बता कर दिया जाए। आज कितना धोखा देते हैं, अगर किसी को हमने धोखा दे करके 100-200 कमा लिया, बहुत खुश होते हैं, आज हमारा पुराना माल बासी माल निकल गया, 500 रुपया कमा लिया। वो 500 रुपया रखो, बरकत नहीं होगी। वो भी कैसा जाएगा मालूम भी नहीं पड़ेगा। ये है बेबरकती की वजह, झूठ बोलना, धोखा देना, तिजारत में एक दूसरे के साथ गड़मट करना, ये चीजें बरकत को खत्म कर देती। अगर चाहते हैं कि माल में बरकत हो तो सच्चाई का मामला करें, रास्तबाजी का मामला करें, लोगों के साथ धोखा ना दें। इसी तरीके से अगर हम चाहते हैं कि हमारी रोजी में बरकत हो तो फजर की नमाज पढ़ें। मन सल्ला सलात सुबह फहुआ फी जिम्मतिल्लाह, जो शख्स सुबह की नमाज पढ़ता है वो अल्लाह के जिम्मे आ जाता है। अब उसकी हिफाजत करना, उसके माल की हिफाजत करना, उसकी सेहत की हिफाजत करना, उसकी इज्जत की हिफाजत करना किसकी जिम्मेदारी है? अल्लाह की जिम्मेदारी। हदीस है हमारे नबी की, मन सल्ला सलात सुबह फहुआ फी जिम्मतिल्लाह, जो शख्स सुबह की नमाज पढ़ता है वो अल्लाह के जिम्मे आ जाता है। अब अल्लाह उसकी हिफाजत करता है। आज कितने लोग ऐसे हैं जो फजर की नमाज नहीं पढ़ते हैं? और हमारा मामला ये है, बहुत सारे लोग चार वक्त की नमाज पढ़ते हैं, जोहर असर मगरिब इशा, फजर नहीं पढ़ते हैं, पढ़ते ही नहीं हैं। और बहुत सारे लोग फजर की नमाज जोहर में पढ़ते हैं, ये हालत है। नमाज को उसके वक्त पर पढ़ा जाए। अल्लाह तबारक व तआला ने फजर को सुबह सादिक में पढ़ने का हुक्म दिया, सूरज निकलने से पढ़ने का हुक्म दिया, कुछ तो हिकमत रही होगी ना, वरना अल्लाह क्यों चाहेगा कि उसके बंदे अपनी नींद खराब करके ठंडी के मौसम में वजू करके इतनी दूर चल करके मस्जिद क्यों चाहेगा? कुछ तो हिकमत होगी ना। हाँ है हिकमत, इसलिए कि ये रोजी तकसीम करने का वक्त होता है। अल्लाह तबारक व तआला रात के फरिश्तों को बुलाता है और दिन के फरिश्तों को भेजता है फजर के वक्त में, यही रोजी तकसीम करने का वक्त होता है। और इस वक्त जब रोजी तकसीम की जाती है तो हमारे घरों के दरवाजे बंद रहते हैं, हमारे लोगों की आंखें बंद रहती हैं, हम ख्वाबे गफलत में पड़े हुए होते हैं, बरकत कहाँ से होगी? इसलिए फजर की नमाज पढ़ें, फजर की नमाज के बाद कुरान की तिलावत करें, फजर की नमाज के बाद कुरान की तिलावत के बाद अल्लाह से दुआ करें, अल्लाह से मांगें, रोएं, गिड़गिड़ाएं, हाथ फैलाएं, आंखों से आंसू बहाएं, जिस कदर परेशानी हो उसी कदर आंसू बहाएं, अल्लाह के सामने रो। अल्लाह रोने को पसंद करता है, अल्लाह चाहता है कि उसके बंदे उसके सामने आंसू बहाएं। हम अल्लाह के सामने अपने आंखों से आंसू बहाते हैं तो अल्लाह ताला खुश हो जाता है, देखो मेरा बंदा किसी के सामने नहीं रोता है, देखो मेरा बंदा किसी के सामने हाथ नहीं फैलाता है, मेरे बंदे को देखो मेरे सामने रो रहा है। यह आजजी और इनके सारी देखकर अल्लाह खुश हो जाता है, कहता है जा मैंने तुझे दे दिया, मांग के ते देखो हम तो मायल बकरम हैं, कोई सायल ही नहीं, राह दिखलाए किसे कोई रह रवे मंजिल ही नहीं। मेरे भाइयों, अगर हम चाहते हैं हमारी रोजियों में बरकत हो, फजर की नमाज जमात की पाबंदी से के साथ पढ़ाएं। और अगर आप पढ़ते हो तो उससे बढ़कर मैं ये कहता हूं, फजर से थोड़ी देर पहले उठे तहज्जुद का भी एहतमाम करें। बीमारी जिस कदर संगीन होती है, इलाज उसी कदर मुश्किल होता है। अगर रोजियों के मसले में ज्यादा परेशान हैं तो पंच वक्ता नमाज छोड़िए, आपको तहज्जुद का भी एहतमाम करना पड़ेगा, नमाज से पहले आना पड़ेगा, नमाज के बाद जाना पड़ेगा, दुआओं का एहतमाम कीजिए। वो अल्लाह जो रोजियां देने वाला है उसके सामने हाथ फैलाइए, वो देगा देगा देगा, जरूर देगा, लेकिन मांगे तो सही। आज हमें मांगने के लिए टाइम नहीं है, आज हम हाथ फैलाने में शर्म महसूस करते हैं, कितने बदनसीब हैं, लोगों के सामने हाथ फैलाते हैं, मांगते हैं, लेकिन रब के सामने दोनों हाथ उठाकर दुआ करने की तौफीक नहीं होती है। यह है हमारा हाल।
फिर शिकवा करते हैं कि बरकत नहीं है। मेरे भाइयों, अगर हम चाहते हैं हमारे माल में बरकत हो, अपने रिश्तेदारों के साथ हुस्ने सलूक करें, सिला रहमी करें, माँ बाप के साथ सिला रहमी करें। क्या ये बात हकीकत नहीं है कि माँ बाप जब बूढ़े हो जाते हैं 100-200 रुपया उनका उनको देने के लिए हमारे जेब में नहीं होते हैं। अगर माँ बाप को 100-200 रुपए की जरूरत पड़ जाए 100 बहाने बनाते हैं, लेकिन बीवी को घुमाने के लिए, बीवी को शॉपिंग कराने के लिए, बड़े बड़े होटलों में खिलाने के लिए हमारे पास पैसे हैं, हमारे पास पैसे हैं, बीवी पर खर्च करते हैं, बच्चों पर खर्च करते हैं, माँ बाप पर खर्च क्यों नहीं करते हैं? मैं ये नहीं कहता हूं कि बीवी बच्चों पर खर्च ना किया जाए, लेकिन जिस तरीके से बीवी बच्चों का हक है, माँ बाप का भी तो हक है कि नहीं? अगर माँ बाप को नाराज करेंगे, माँ बाप को नहीं देंगे और माँ बाप का दिल रोएगा, तो आखिर बरकत कहाँ से होगी? मेरे भाइयों, लोग मौलवियों के पास जाते हैं, कहते हैं दुआ कीजिए। अरे अपने माँ बाप से दुआ कराओ, माँ बाप से दुआ कराओ, अल्लाह ताला माँ बाप की दुआओं को रद्द नहीं करता। हमारे नबी की हदीस है दलील के साथ, माँ बाप की दुआ अल्लाह ताला औलाद के हक में कबूल करता है। हम 100 रुपया कमाते हैं, 10-20 रुपया अपने माँ बाप को भी दें, 10-20 रुपया अपने बीवी बच्चों पर भी खर्च करें, ये कौन सी बात हो गई? बीवी बच्चों के लिए तो हमारे पास सब कुछ है, लेकिन माँ बाप के लिए नहीं है। गलत है, गलत है, गलत है। माँ बाप की दुआएं इंसान की जिंदगियां बर्बाद कर देती हैं। कहीं आपकी कमाई में बरकत नहीं है तो इसकी वजह यह तो नहीं है कि माँ बाप नाराज हैं? माँ बाप के साथ सिला रहमी कीजिए, किनात पसंदी कीजिए, लालच मत कीजिए। अल्लाह जो दिया है उसी पर आप सबर कीजिए, अल्लाह का शुक्र अदा कीजिए, अल्लाह मजीद देगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक सहाबी हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए, कुछ सवाल किया, अल्लाह के नबी ने दिया, फिर सवाल किया, फिर नबी ने दिया, फिर सवाल किया, फिर नबी ने दिया, 3 बार अल्लाह के नबी ने दिया। उसके बाद अपने सहाबी से कहा, देखो ये लालच अच्छी बात नहीं है, ये लालच अच्छी बात नहीं है। ये दुनिया सरसब्ज है, शादाब है, जो इस दुनिया के लालच में पड़ गया वो बर्बाद हो जाता है। अल्लाह जो भी दिया है अल्लाह का शुक्र अदा करो, और ज्यादा इकट्ठा करने की कोशिश न करो। आज जो हम परेशान हैं अपने गलत तौर तरीके की वजह से, हमारी हैसियत 100 रुपए की है, लोगों को 200 रुपए वाली हैसियत दिखाता हूं तो परेशान नहीं रहूंगा? हमारी क्या हैसियत है? हमें अपनी औकात में रहना चाहिए, औकात से बढ़ेंगे परेशान होंगे। हम लोगों को देख करके आलीशान शादियां करना चाहते हैं, हम लोगों को देख करके अपनी बीवी को बेहतरीन जेवरात देना चाहते हैं। हमारी हैसियत नहीं है तो हम क्यों देंगे? अपनी औकात में रहें, अपनी हैसियत में रहें, बरकत होगी। फजूल खर्ची करने वालों को अल्लाह ताला नहीं दिया करता है, इसलिए फजूल खर्ची से अपने आप को बचाएं, लालच से बचाएं, किनात पसंद बनाएं, अगर चाहते हैं कि बरकत हो। इसी तरीके से हमें चाहिए कि कसरत से तौबा और इस्तगफार करें, अल्लाह के सामने रोते रहें। फकुल तस्तगफिरू रब्बकुम इन्नहू काना गफ्फारा युरसिलिस समा अलैकुम मिदरारा व यमदिदकुम बिअमवालिन व बनीन यजाल लकुम जन्नातिन व यजाल लकुम अनहारा। अल्लाह के साथ, अल्लाह के सामने तौबा और इस्तगफार करोगे, अल्लाह माल भी देगा, औलाद भी देगा, बागात भी देगा, बारिश भी बरसाएगा। अल्लाह तबारक व तआला गुनाहों को भी माफ़ करेगा। अल्लाह के सामने तौबा करें, ज़्यादा से ज़्यादा अल्लाह के सामने रोएं, ज़्यादा से ज़्यादा अल्लाह के सामने गिड़गिड़ाएं। जिस कदर हम अल्लाह से अपना रिश्ता मजबूत करेंगे उसी कदर हमारी ज़िंदगी में खुशहाली होगी। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हम तमाम लोगों की रोज़ियों में बरकत अता फ़रमाए। फजूल खर्ची से, नाजायज़ अखराजात से अल्लाह हम सबको महफूज रखे। ये जो बातें मैंने बताई हैं कुरान और हदीस की रोशनी में, अल्लाह हम सब को इस पर अमल करने की तौफीक इनायत फरमाए, बेबरकती से हमारी हिफाजत फरमाए। अल्लाह जब तक दुनिया में रखे इस्लाम पर कायम रखे, खातमा हो तो ईमान बिल खैर पर हो। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन आमीन।
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفر ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعل منهم عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم ودعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر وأقيموا الصلاة